नाम क्या है? नाम मंगरू है। क्या करते हो? मजदूरी करता हूँ। खाली टाइम में क्या करते हो? खाली टाइम में दारू पीता हूँ। दारू पीते हो, इससे तुम्हारा लीवर भी खराब हो सकता है। अगर नहीं पीऊंगा तो दिमाग खराब हो जाएगा। अच्छा। हाँ, दिमाग ठीक रहा तो लीवर तुम्हारा भी निकलवा के अपनी बॉडी में लगवा लूंगा। मैं क्या यहाँ लीवर देने आई हूँ? और लीवर देने नहीं आई तो ज्ञान क्यों दे रही हो? मतलब भलाई का कोई जमाना ही नहीं रहा। अगर भलाई करना है ना तो जल्दी से दुकान से चखना पकड़ ले। हमारे यहाँ ऐसा ही होता है।